हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल आर के ब्लॉगर। जैसे कि हमने बोला था कि हम आपको दिखा रहे हैं प्यारा सा व्यू, तो हम अभी आ चुके हैं इसके ऊपर और आपको दिखा रहे हैं एक प्यारा सा व्यू। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है। नदी भी है, पार्क भी है, बच्चे भी आए हुए हैं यहाँ पे और एक प्यारा सा व्यू दिखा रहे हैं हम आपको। ये देखिए पार्क, यहाँ बच्चे भी आए हुए हैं और